अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैंने चिकन फ्राई बनाया KFC स्टाइल, क्रंची क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार। बाहर से क्रिस्पी अंदर से जूसी। तो आइए चलते हैं, इसको बनाने के लिए मुझे किन किन चीज़ों की ज़रूरत पेश आई और ये मैंने कैसे बनाया। तो आइए शुरू करते हैं आगे। इसके लिए मुझे चिकन चाहिए 1 किलो, लहसुन का पेस्ट, 2 अदद लेमन, 2 अदद अंडे, हल्दी, लाल मिर्च, नमक, गरम मसाला पाउडर। सबसे पहले अंडे डाल लेंगे बर्तन में। अंडे डाल लिए बर्तन में मैंने। इनको मिक्स कर लेंगे पहले। लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे इसमें। नमक हाथ पे देख कर डालेंगे। लाल मिर्च तकरीबन 1 खाने का चम्मच, हल्दी, गरम मसाला पाउडर। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं हमारी। अब इसमें चिकन शामिल करेंगे। चिकन को शामिल कर ले इसमें। अब अच्छे से मिक्स करेंगे फिर से। अब इसमें लेमन शामिल करेंगे। लेमन के बीज निकाल के अच्छे से निचोड़ लेंगे लेमन को। फिर से मिक्स करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से मिक्स हो गए। अभी इनको 3 घंटे के लिए, मैं 3 घंटे के लिए रख रहा हूँ मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में। आप 5 से 6 घंटे भी रख सकते हैं। ऊपर से ढाँप देंगे। फ्रिज में रख देंगे 3 घंटे के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा अच्छे से मैरिनेट हो गया है। अभी मैदा ले लेंगे 2-3 कप। इसमें नमक डालेंगे 1 खाने का चम्मच। अच्छे से नमक मिक्स करने के बाद अभी चिकन इसमें डालेंगे। अच्छे से कोटिंग करेंगे इसकी। एक बार मैदा लगाने के बाद इसको पानी में डंप करेंगे। फिर से मैदे की कोटिंग करेंगे इसके ऊपर अच्छे से दबा दबा के, ताकि इसके क्रम्ब अच्छे से बन जाएं। अच्छे से इसके क्रम्स बन जाएं। दबा दबा के मैदे में कोटिंग करनी है इसकी। और ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह कितने अच्छे क्रम्स बने हैं इसके। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। सारे चिकन को इसी तरह मैदा लगा लिया मैंने मैदे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आग जला लेंगे। बर्तन में घी डाल लिया मैंने। तो अभी बर्तन को आग पे रखते हैं। घी गर्म हो जाए हमारा तो फिर इंशाल्लाह फ्राई करते हैं चिकन को। अल्हम्दुलिल्लाह घी हमारा गर्म हो गया है। इसमें चिकन डालते हैं। बिस्मिल्लाह। अब ये साइड चेंज करेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा अच्छे से फ्राई हो रहा है। अब इनकी साइड चेंज कर लेते हैं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितना प्यारा कलर आ रहा है इनके ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह कलर आना शुरू हो गया। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें ये देखें अभी हमारे हाफ फ्राई हो गए। इनको निकाल के रख लेते हैं। इंशाल्लाह कुछ देर बाद दोबारा से फ्राई करेंगे इनको, क्योंकि दो दफ़ा फ्राई करने से ये अच्छे से अंदर तक पक जाते हैं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने निकाल लिया। अभी हाफ फ्राई कर लिया। कुछ देर बाद दोबारा इनको फुल फ्राई करेंगे। अभी इसमें और डाल देते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। साइड चेंज करेंगे, डालेंगे इनको अच्छे से। अब हम दोबारा इनकी साइड चेंज करते हैं। अभी बर्तन छोटा है मेरे पास तो इसीलिए इसमें बना रहा हूँ। अगर आपके पास बर्तन खुला हो तो उसमें बहुत से और बनाएंगे। चेंज कर लिया हमने इनकी। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हाफ फ्राई हो गए। अभी इनको फुल फ्राई करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा क्रंची चिकन फ्राइड कितना अच्छा तैयार हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आइए आपको चेक करवाते हैं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अंदर से जूसी बाहर से क्रंची स्पाइसी। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट वीडियो के लिए दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।